शिवोवाच देवी त्वं दत्तशूलभे सर्वकार्यविधायिनी कार्यसिद्ध्यर्थम् उपायं ब्रूहि शरणागत दीनाथ परित्राणपरायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमोस्तुते सर्वस्वरूपे सर्वेशे सर्वशक्ति समन्विते भयेभ्यस्त्राहिनो देवी दुर्गे देवी नमोस्तुते रोगानशेषानपहंसि हृष्टात् कामात् सकलानभीष्टान् त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रितायां श्रयतां प्रयान्ति सर्वाबाधां प्रशमनं त्रैलोक्यस्यामखिलेश्वरि एवमेव त्वया कार्यम् अस्मद्वैरिविनाशनम् ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै नमः राजराजेश्वरी कुलम्बिका माता की जय। पुनः आवाहन देवता हनुमान जी महाराज का सुमिरन करना है। बालाजी भगवान कृष्ण भजन देव का सुमिरन करना है। प्रार्थना करती है भगवान हमारे कोई भी किसी भी प्रकार के कष्ट है उस कष्टों से हमको मुक्त कीजिए, हमारे कष्टों को दूर कीजिए। काज कीजिए बड़ देवन के तुम वीर महाप्रभु देखी विचारो कौन सो संकट मोर गरीब प्रभु जो संकट होई हमारो को नहीं जानत है जग में कपि संकट मोचन नाम तिहारो। वायुदेव सर्वत्र रूप जगाइए। 2 मिनट के लिए हनुमान जी महाराज की जय। श्री परमात्मा ने नमः। प्रणव पवन कुमार कन बन पावक ज्ञान धन जासुर दयागार बंधि राम सतचापन बलि बादन प्रभु बाड़े सोतन पगड़ी न जाय उभय धरी महति सात विच्छिन्नाय अंगद कई जाऊं में पाना जिय संचय कर भिरति बारा जामवंत कह तुम सकलायक पढ़ई की सबहि कर नायक कह रीचपति सुनु हनुमाना काज कुचादि नहिं बलवाना पवन तनय बल पवन समाना बुद्धि विवेक विज्ञान निधाना पवन सुखान कठिन जग माही जो नहीं होई तात तुम पाई राम काज लगे पव अवतारा वायु भगनाकारा कनक भरन तन तेज राजा मानव लिंग स्तवनम प्रिया हमारे बहुत को याद रखो कोटि कन्या महादानम एक बिलवत शिवार्पण लक्ष्यापले महादेव देवम त्रिसङ्काशगौरं गभीरं मनोभूतकोटि प्रभाषे शरीरम् मालिकल्लोलिनी चारुगङ्गा लसत्फालबालेन्दुकण्ठे भुजङ्गा प्रचण्डं प्रखण्ड अखण्डम् अजं भानुकोटिप्रकाशं जयः शूलनिर् शं